सिगरेट बिचो ना ಪ್ಲೀಸ್ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಪ್ಲೀಸ್ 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 ಪ್ಲೀ
Very special occasion. I would like to, with a heart full of gratitude, welcome Saira. I know Saira. I know how difficult it is for you to be here, especially today. But I'm so grateful that you chose this campus. It really was a vision of Dilip Sahab as well. So I'm really, really grateful to you. Thank you. Thank you, Dharmendra. Friendship, true friendship. Thank you for coming. Dilip Kumar, or as I remember him, as Dilip Uncle, the iconic legend of Indian cinema, had been a part of Mukta Arts for films like Vidhata, Karma, Sadagar, and I spent many of my growing up years on sets with him. And we shared a very, very special relationship. He was one actor on the set who loved spending time with me, and I loved spending time with him. From teaching me tongue twisters to playing with me in between shots, I never imagined what a legend he was until I grew up. I learned how he was the inspiration behind this place that we are all gathered. In fact, when I returned from the UK after my education, my training began with him. I don't know if you remember Papa, but he starts told me he every week he must go and spend time with Dilip sir. And I used to go there and just sit with him, and he would share stories, so many stories. And I used to be amazed at how much he remembered so far back. And the knowledge I gained from that experience, I think, was just invaluable. I remember him entering through these doors with Saira Aunty and planting a tree on our foundation day, way back in 2001. I remember when he came, when we did a soft launch, we didn't even have students then, but we just had to ask him. We had his favorite caterer here, Muthu Swami, all his favorite food. And I remember him relishing it. I remember how he was the person in the 1980s who gave my father the courage to go and approach the government to actually build an institute in Mumbai. I remember that he was the first person to do the inauguration of this institute. Also, he was the founding member of our Maestro Awards that we started in 2007-8. हम इंसान कहलाने के लायक नहीं है, इंसान को रहने के लायक नहीं है। हमारे पहले दोस्त को हमने देख के भी आपने जा हमारी खुदा लगन को चाहिए कलियों में एक बार ताकि वो मजबूत वो गरीब जी का हमने अधिकार चिया जिनके घर पर हम बताइए ना रहे तो हमारी घर सब ठुके आराम से जिंदा रहना है पर इस कर्म को बढ़ूंगा लोगों की रोटी छीनना और इन और मास्टर लोगों को व्यापार करना व्यापार करना और उसको पागल किस तरह का
तेरा निकला था लाइट बीच कराऊं हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है बड़ी मुश्किल से होता है चमन में भी रमत पैदा दिलीप कुमार the iconic legend of Indian cinema had been a part of Mukta Arts with its stellar performances under the notable direction of our founder and chairman, Subhash Ghai sir. Their camaraderie and mutual respect led to some of the best films Indian cinema had seen through Vidhata, Karma and Saudade. These films forged a very personal relationship between the two. Dilip sir actively encouraged Subhash Ghai to create an academic space of excellence in filmmaking and the seeds of this international was so. Jaji, my film, my drawing, is unique एक बार इसका मिलन करें और सुभाष भाई फसल उड़न हो जिधर वो कदम रखे वहां पर ही रोशनी हो ताकि इनका रास्ता रोशन रहे जिधर जाने आज इतना है as he said earlier we are the people who work more by instinct than by acquiring knowledge and eventually in 2014 With the consent of his family and his blessing, the Dilip Kumar Scholarship was instituted by ministry International for students of filmmaking and acting. He was the guiding force and inspiration for all of us. This institution that is going to unfold itself जमाना बड़े शौक से सुन रहा था हम ही सोच रहे दास्तां कहते कहते But its memories will resonate through the corridors of Muslim with International. And will continue to inspire us and every student who graduates from the institute. इनको भी आके शॉट लें। ये कौन बसना पानी में है? He's a great thinker. He's a great leader. He's a great orator. He was a great nationalist person who would always think of things. Briefly, I will share with you a few points which I learned from Dilip Kumar. Be a good human being if you are part of the good artist. When artist belongs to humanities, the definition of artist is the human inside. First thing is that. To be a good human, first quality you should have respect in yourself. What a simple one. Respect yourself means when you respect yourself, you will respect others. When you respect yourself, you will take care of your values, your behavior, your thoughts, your deeds. Because within you, you know what you are doing. So the first lesson was respect yourself. And second lesson was Do whatever you want to do, but do it to the dignity. He used to use this word dignity do it to a scene with dignity, make a film with dignity, talk to the dignity, stay with the dignity. And dignity was very, very solidified word for him when he used it. And if you keep dignity, people will respect.
and you feel happy about it. Third thing he told me, you know what we do, do even the smallest thing, but with love. I don't know. Others don't do it. But if you are doing it, even you are sweeping the floor, even doing something in market. Market will come to you. Money will come to you. Because they are coming to you as an artist. They are coming to you as a musician. They will bring money and pay you, and you will say, no, I don't want money. And they will pay you more. When you say, I don't want money, they will pay you more. But you should mean it, by the way. Don't play with it. So don't get influenced with the market, with the social media, with the news, with the takes, with the ads, and all those kind of things, which are temporary happiness and enjoyment for you. To make your friends and peers jealous. No. First you think that your job is to be an artist and recognition. You have to be the first one. Focus on it. Leave aside the money. We will come. We'll come. Never be influenced with the market. So, we focus on our own job, on art, whatever we possess. Dilip sir told me that there is no shortcut in life. If you want to live long in career and you want to be really the authority of life, the celebrity of life, happy in life, you should always think in the long term. Because short-term things can attract you, and you are insecure enough to grab it. But don't do that. Live in a hard time. Face it. Learn from it. But don't pick up the things which are tempting you from this fashion. All the successful people in the world have one common thing, that they never option for shortcut. Now they're always on the long term. This was a very, very big lesson. And two things also, because must be students here, must be here, which he asked me to do that, and which I developed after the beginning. He said, read literature. Read literature. Don't read only the thing which you like. Read what your subject, because it's your job, for your excellence in job. But read literature of every kind, of every religion, of every person. And if you have a reading habit, reading literature, your wisdom grows, not knowledge. Your wisdom will be made. Creative sense, broader vision happens to you. Today I have to speak about Mr. Dilip Kumar, who is not with us. So many things, so many memories, so many vibrations. And it's happy moment, it's a sad moment. It's a bright moment, it is a depression moment. And I'm so proud that today one of his very, very close associates, his younger brother, the man who always loved him, is Dharamji, is with us, and he has given me a surprise to me. Whole nation loves Dharamji. Whole nation loves Dharamji. Love and loves even me, everyone here. But Dharamji loves Dilip Kumar. Imagine this God love. Thank you, Dharamji, for being with us. And I cannot play anything in my life when I requested Saira the before yesterday. That students want to pay their tribute and they want your presence here because they have made some mural painting. And I know what she is going through after 75. She has been going for years. She has proved a woman of the substance, a woman of the great devotee of her husband,
and how she has looked after Dilip sir for the last many years, constant, every minute, every breath of unparalleled woman, unparalleled wife. Hats off to you, Saira ji. Thank you. अजीब बात है कि आज हम ऐसे मोमेंट में खड़े हैं जहाँ उनका हम बर्थडे सेलिब्रेशन कर रहे हैं, और क्योंकि मैं उनके हर बर्थडे में रहा हूँ उनके साथ, फ्रॉम 1981 से लेकर एंड तक 40 साल तक मैं रहा हूँ, लेकिन 20 साल पहले काम भी किया मैंने इन इस प्राइम टाइम, और उस काम में 20 साल में जहाँ साथ में जुड़ना उनका एक अपने में उम्र थी, कि मुझे इतना समझाते थे कि जो 10 है हम तो मैंने बनाए, मेरे पास 100 लेसन 100 लेसन, फिर भी मैं सुधरा नहीं, क्योंकि मैं बहुत टेढ़ा बैठा था, कुछ घर की जानते मुस्कुरा रहे, लेकिन आस्ता आस्ता पटरी पे लाना कि एक ह्यूमन बीइंग आर्टिस्ट लाइफ इन वर्ल्ड क्या होता है, ही ब्रॉट मी टू द कॉमनेस, टू द स्पिरिचुअलिटी, टू द ह्यूमन विजडम, ही गेव मी अ ग्रोथ, सो पर्सन हु गेव यू अ न्यू ग्रोथ इज योर गॉड, योर फादर, हाउ कैन वी एट लिस्टिंग टू फॉरगेट मिस्टर दिलीप कुमार, दिस इंस्टीट्यूट बिलोंग्स टू हिम. This does not belong to Subhash Ghai. It may be in the paper, document mein likha hoga shayad. Whenever the people compliment me for this issue, I always think of it for one reason. Ye shuru kahan se hua tha? Ye mohabbat kahan se shuru hui aur ye problem kahan se shuru hui? Ye crisis kahan se shuru hua? Saudagar ke baad jis roop mein usse milta tha, tumhe milta tha. तो मैंने कहा कि सब मेरे पास कुछ पैसा आ गया थोड़ा सा, इसका क्या करूँ, ना आए तो चिंता थी, थोड़ी आ गया तो और चिंता. मैं सोचता हूँ कि एक स्टूडियो बना लेता हूँ, फिल्म स्टूडियो, खान महबूब खान साहब ने बनाया, गुरजन जी ने बनाया, निशान तारक जी ने बनाया, तो मुझे बोले क्या करोगे तुम उसको स्टूडियो बनाएंगे, तुम्हारे बच्चे उस पर बैठ के किराए की पर्चियाँ काटेंगे और किराया खाएंगे, तुम ऐसे नहीं हो सुभाष राम से, मैं तुम्हारी नेचर जानता हूँ, जो जो तुम्हारे पास है वो बांट दो बच्चों में, मैंने सब कैसे बांटू, बोले एक फिल्म स्कूल खोलो, एक इंस्टीट्यूट बनाओ, हम सब तुम्हारे साथ, ये ख्याल उन्होंने मुझे दिया और मैंने इस पर बहुत विचार किया, मैंने कहा एक बहुत बड़ी बात कह दी, जो मैंने कमाया उसका वर्थ क्या होगा, खर्चा कर, और फिर मैंने उसका एक हफ्ते बाद गया और मैंने कहा सर मैंने डिसाइड किया है, तुम्हें जो चाहिए मेरी तरफ से मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, जाओ, लेकिन बनाना एक्सलेंट, वही मैंने नहीं करना, और डांट भी देते थे, गौर भी करते थे, बच्चा कहीं भी निकल सकते हैं, हमारे जी मैं आपको अगले पे क्यों प्राउड, and it happened in 2001 when we got this land and Bhumi Pujan, you have seen the shots, he inaugurated along with the Chief Minister the Bhumi Pujan and he spoke to everyone that how proud he is. Bhabhi was there, they planted a tree and we have a Dilip Kumar tree here already. And Saira Banu has been always supporting to all the causes that I proposed when I went to them. Subhash Ghai, look at her, she is here. मुझे नहीं लगता कि इस वक्त दुनिया में कोई बड़ा बड़ा राजा महाराजा भी आज बुलाता तो आते नहीं आ सकते थे. Because she is going through a lot of emotional burden. But she came for the love of me, my wife, my daughter, and for the institute, and for the students.
you are leading with a big hand. जब आप बात करते हैं कि इंसान की करते थे तो मैंने बोला इंसान का मतलब है कि ठीक है लोगों से अच्छी तरह से बात करना, जो तुम्हारे अंदर बच्चा है उसे हमेशा साथ साथ पैरेलल रखो। और मैं उन्हें देखता था कि जब भी घर में उनके घर में मेरे घर में या किसी के यहाँ वो बच्चों के साथ हम लोग सीधे बातें कर रहे हैं, सबको देखो कि वो बच्चों के साथ खेल रहे हैं, बोलेंगे क्या कर रहे हैं, जादू की पूरी दिखा रहे हैं कुछ कागज में, जैसे धर्म के आदमी बच्चे रहेंगे हमेशा वैसा बच्चा उनके साथ रहता। और वो एक आर्टिस्ट के लिए बहुत जरूरी चीज है, बहुत जरूरी चीज़ है। हम जो मैकेनिकल हो जाते हैं, टेक्निकल हो जाते हैं, हम मार्केट सोचते हैं, मार्केटिंग सोचते हैं, इधर की बातें उधर की बातें, तो उस जो आपका आत्मा है, जो सोल है, जो आर्ट है, वो निकल जाता है। फिर आर्ट, योर आर्ट इज अरेस्टेड बाय द मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, यू कैन नॉट बी क्रिएटिव परफॉर्मर और क्रिएटिव मार्केटिंग आर्टिस्ट। मुझे याद है मैंने हमारी पहली फिल्म विधाता थे धर्म जी, वो बुरा समय था मेरा भी, तो फिल्म चलना बहुत जरूरी था। सो मैं उनके पास गया, जब स्क्रिप्ट सुना उन्होंने ध्यान से, फिर लोगों ने मुझे कहा कि तुम दिलीप कुमार के साथ काम कर रहे हो, ये तो डायरेक्टर को पूरा अपने काबू में कर लेते हैं। मैं दिलीप साहब के पास गया, पहले आपका स्क्रिप्ट अच्छा लगा, तब खंडाला में गए डिस्कस करने के लिए, तो शाम को चाय पी रहे थे, मैं बहुत डरा हुआ था। मैंने कहा साहब एक डर है मेरे दिल में, मैं बात करूँ आपसे। हाँ करो मैं सब, मैं तब से आपको जानता हूँ जब मैं निकट बना करता था, आपकी फिल्में दिखा करता था, और मैं आपका बहुत बड़ा फैन रहा हूँ फ्रॉम माई चाइल्डहुड, तो मेरी हिम्मत नहीं बढ़ती कि मैं आपसे कुछ खुल के बात कर सकूं। और डायरेक्टर ऐसा होता है कि यस टू कमांड, मैं कभी गुस्सा भी करता हूँ, कभी ये भी होता है, उस वक्त मेरी पोजीशन कुछ अलग से हो जाती है। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये जो विधाता फिल्म है ये डायरेक्ट आप करेंगे कि मैं करूँगा? वो बिस्कुट खा रहे थे, बिस्कुट खाया और हंसने लगे। मैं जानता हूँ तो लोगों ने कहा है, लेकिन ये फिल्म तुम डायरेक्ट करोगे तुम। और वो दिन है और पूरी पिक्चर बनी, ही वॉज एक्टिंग प्लेइंग लाइक अ चाइल्ड, लेकिन वो भी डिड एक्ट, एंड ही वॉज वंडरिंग कि ये बच्चे जो है क्या कर रहे हैं, कहीं कट कहीं कुछ कहीं कुछ, सेकंड लाइन में साइज है, नए में पॉज है, नए में कुछ शौर है, पैशन था जवान। जब फिल्म रिलीज हुई तो फिल्म हिट हो गई, कहानी यहाँ से शुरू हुई, फ्राइडे को नतीजा आता है, फिर सैटरडे को आता है, तो दिलीप साहब से मेरी बात नहीं हुई, मेरे कहीं गए हैं गार्डन में गए हैं वहाँ गए हैं। मैंने संडे को फिर फोन लगाया, मैंने सर आपको पता है कि विधाता हिट हो गई, ऐसा मैंने फोन से कहते हैं, हाँ मैंने सुना है कुछ चल चला गई सुना है कुछ चल चला गई सब चला नहीं, बहुत बड़ी हिट हुई, ये कलेक्शन हैं, ये कलेक्शन हैं, तो देखो मेरी बात सुनो, खुदा ने तुम्हें एक बार और माफ कर दिया है, ये समझ लो, अगर हिट हुआ है तो ये तुम्हारी गलती माफ कर दी, ये गलती की थी तुमने, खुदा ने माफ कर दिया, अब आगे से पिक्चर ठीक बना देना। लाइफ में आज तक नहीं भूलता हूँ, जब भी पिक्चर बनाना शुरू करता हूँ मेरी हालत खराब हो जाती है, उन्होंने कहा था वो तो पिछली जो हिट हुई ना तो गलती थी, अभी ठीक करूंगा। ये थी दिल, मैं तो बहुत कहानी है मेरे पास,
बोलता जाऊंगा, लेकिन द इंस्टीट्यूशंस टुडे वी आर हियर स्टैंडिंग टू पे हिम ट्रिब्यूट इज जेन्युइन लव फ्रॉम ऑल द स्टूडेंट्स हु हैव पास्ड ऑन हु आर वर्किंग इन द इंडस्ट्री. We have 2,500, 600 alumni who are working in the whole media companies, the whole film industry in media. They all remember one thing, which is which belongs to one man, that's Dilip Kumar. So he has left his fragrance in every brick, in every growth of it. How can we forget him? No way. Great superstar, great to sab. Bante hain, wo bhi bane. Because what a human being. What a teacher, what a philosopher. And it will not be overstatement if we call him an eternal thing. He is. He was never for sale. Nobody could buy him. Mujhe jaante the, bazaaron par mat karo. मैं कोई बोलता हूँ पैसा सबको पैसा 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 तो नहीं हम लोग करते हैं प्रोड्यूसर लोग डर डर के बाजार में मत करो स्क्रिप्ट पर चलो सीना छह सौ बस पैसा आ जाएगा. आज की सिचुएशन क्या है दिलीप जी, पैसा कहाँ है? He was an instinctive actor. He was not a trained actor, and he became an institution. यहाँ से काम करते थे, समझ से काम करते, दिल अच्छा होना चाहिए, आत्मा अच्छी होनी चाहिए, दिमाग अपना साफ होना चाहिए, and then perform. बहुत बातें की हैं, and God bless his soul. We are all proud of him and will remain in centuries. Our children will remain. I'm sure about it. Because he was the most genuine person. As a professional, as an actor, as a person, as a human being. We have to learn a lot from his stories. Thank you very much. Thank you. Because Dharamji, mera apna hi pyar hai jaise bade bhai chote bhai ka hota hai. लेकिन ये मेरे बड़े भाई हैं, दिलीप सर इनके बड़े भाई हैं. सोचो मैं कहा हूँ. आई दम से प्लीज कैसे मिले क्या बात हुआ
वो अपनी बातें सुनाते रहे मुझे, जैसे कोई बड़ा भाई अपने छोटे भाई से कह रहा है यार तुमने देखा नहीं हम देवरानी में थे, हमारे बाबा थे, हमारा ऐसा हुआ, मैं पूरा गया, तो मैं सुनता रह गया कि शायद मुझे हौसला दे रहे हो जद जहर के बाद सब हो गया। और वो प्यार न था कि मैं जैसे मैं उनको बहुत सालों से जानता था, जब उन्होंने एक स्वेटर यूज कर दिया मुझे वहाँ पाली हिल पे, थोड़ी वोस भी पड़ती थी उन दिनों, 60 की बात है, तो फुटवेयर में मुझे दिया, तो मेरे दिल में आया, मैंने ऐसे भी कह रही कि दिलीप साहब से प्यार था तो उनके स्वेटर से भी प्यार था, तो मैंने कहा मैं ये स्वेटर वापस नहीं करूँगा। कई साल उस दुनिया में सारा के लिए सीरियल बना रहे थे, तो मैं यूँ ही जिक्र कर बैठा कि जैसा भी याद है आपने मुझे एक स्वेटर दिया था, हाँ यार मैं तो पैरिस को ले आया था, तू ले गया कि नासिर ले गया, तो मैं बंदा कोई अच्छी चीज़ अपनी खरीदता है भूलते नहीं, लेकिन वो मैंने वो स्वेटर अब तक संभाल कर रखा। एनी वे ये आज का दिन मैं दाद देता हूँ छोटे भाई को, मैं सोच रहा था कैसे इकट्ठे हुए गए, कैसे मिलो, हिम्मत नहीं हुई उस सड़क पर जाने की, उस घर पर जाने की जहाँ हम हमेशा प्यार से मिलते थे, तो अचानक पता चला मेरे भाई ने एक छोटा सा गेट टुगेदर रखा है उनकी याद में, बहुत खुश हुआ सायरा के भी बुलाया, तो मैं फौरन तैयार हो गया कि मैं आज चलो मौका लगा, आज उनको याद तो कर रहे थे कि याद में हम इकट्ठे हुए, खुशी की बात होती है। और इनके लिए मैं ये कहूँगा कि फिल्म इंडस्ट्री के सबसे तरक्षर सितारे से रोशनी चुरा कर मैंने अपनी हसरतों के दिए के लाभ रोशन किया, मुझे कुछ मालूम नहीं था कि क्या होता है, क्या कहाँ होते हैं, क्या होता है, लफ्ज़ सिनेमा सुना था एक बार, कहते थे तस्वीरें बोलती हैं, तो पहले बोलते तस्वीर देखने का मौका मिला शहीद, तो दिलीप साहब को मैं देखते गए, सो ये वतन तो रहा, ऐसे लगा यार मैं कैसे उठकर चला जाऊँगा या फिर अपने सीधे से लगा, है नहीं फिर वाला दूरबीन से शायद देख रहा हूँ यार इसको बॉम्बे ले जाया जाए, मैं जहाँ चला जाए, उनको खाने का भी बहुत शौक था हमेशा, है गर्म ये लोग बिरयानी तो दो चम्मच दे देते थे, चार फोटा दे तो सहरा मुझे नहीं चाहती थी ज़्यादा खाने, तो मुझे कहते चल घर बात करा तुम्हारा किसी की खबर ले लेना बीमार है खाना है, मैं चलिए तो सहरा को झूठ बोल के एक रेस्टोरेंट में चले गए, जी भर के सैंडविचेस खाए सब खाए, तो उनके साथ दूसरा हर नमा नक्श पे रह गए, एक मैं कैसे आया क्यों आया इस इंडस्ट्री में भी यही नहीं से शुरू हुआ, यही मेरे मसीह आए, यही मेरे आनंद, नौकरी करता साइकिल पर आता जाता, फिल्मी पोस्टर में अपनी झलक देता, रातों को जागता अनहोने ख्वाब देखता, और सुबह उठकर आईने से पूछता मैं दिलीप कुमार बन सकता हूँ, सोबत में वक्त गुजरा, मेरी फैमिली है, भाई बहन सबसे मिला, ऐसे वो मैं मशक्की हमारा जो तहजीबा तमदन उन्होंने कायम रखा है, मैंने भी कायम रखा है, हम में मिलती जुलती बहुत सी चीज़ें हैं,
व्यक्तियों से भी इज्जत सम्मान प्यार लाड वो जो हमारे माँ बाप ने हमें सिखाया था वो हम भूले नहीं और वो मुझे कहते रहते थे हमेशा कि घरों के अंदर वो जो है यही नहीं हिम्मत है हौसला है ये शक्ति है इसलिए हमेशा बनाए मैं ज़्यादा वक्त तो नहीं लूँगा लेकिन आज उनकी यादें मैं इकट्ठे हुए खुशी भी है लेकिन खुशी से ज़्यादा काम है एक साथ यूँ गुजर गया मैं दिन में ना जाने किस किस बात पे उनको याद करता हूँ तो सोचता हूँ हाँ ये तो यार दस्तूर है दुनिया है ये ऊपर वाला जहाँ भी होंगे जन्नत में होंगे हमारी बातें सुन रहे होंगे हमें दुआएं भेज रहे होंगे मैं यकीन के साथ कह रहा हूँ खुश रहिए ज़्यादा लंबा मैं बस लव यू ऑल Now I would like to call Mr. Dharmendra. The leader of all students in the world. Dharmendra. I long to marry him, but
और अल्लाह ने वो सच कर दिया एंड देन आई स्पेंट 55 टू 56 इयर्स विद हिम आई एम ब्लेस्ड कि मेरी जो सर्च थी जिंदगी के अल्लाह ने तमाम कर दी और मेरे लिए ये है कि आफ्टर 56 years, 56 years, 55 years व्हाटएवर ऑफ आवर मैरिज वो मेरे लिए अभी भी सलाम है मैं उनको देख नहीं सकती मैं उनको फील नहीं कर सकती मेरे आंसू हैं उनके लिए because of the physical need of holding his hand. लेकिन उनका प्रेजेंस है वो अभी मेरी यहाँ जैसे पिछले कुछ में आते थे दरख्त प्लांट करने के लिए या कोई फंक्शन के लिए वो मेरा हाथ थामे चलते थे और आज भी उन्होंने मेरा हाथ थामे हुए हैं यही है मेरे पास I will never be without Dilip Kumar. I will never live without him. He is forever. He is for it. Thank you, sir. अरे यार मत जाओ गया चलो यार चलो आ जाओ निकल जाओ भाई लाइन में आ जाओ यार भाई आराम से आराम से क्या हो गया मेरे को बैठना तो यार मैं बैठना चाहिए एक साइड में लगे तो होगा मतलब जाएगा डिस्टेंस कम है ना आदमी हटाना इधर से अभी दूसरे का तो वो तो कर दो तो आज कर दिया जाओ वो तो करवा दिया हां सर अरे आप पीछे बैठो यार अरे ना आराम से रिमोट कंधे पे हाथ रखा है नहीं दादा मैं दोनों कंधे पे आ जाता
सर आप थोड़ा हट जाइए अभी अभी तीनों तीनों का एक पिक्चर अभी तीनों का एक पिक्चर करा दो सबसे बहुत और जिसने साहब की इतनी खिदमत की है नर्स से ज्यादा मैं क्या बताऊं वसीम वसीम इधर आओ बहुत खिदमत की सुभाष क्या बताऊं मैम वन फोटो उनका हो गया वो हो गया उस तरफ से ये साइड से थोड़ा सा मैम ये साइड से हां जी थोड़ा जगह दो ठीक है यस मैम हां अभी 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 वो बोतल लेते हुए मैं भी थैंक यू सो मच थैंक यू